हेलो एवरीवन, मेरी शक्ल देख के लग रहा होगा आई एम टायर्ड एंड यस आई एम वेरी टायर्ड। एंड मैंने बहुत सारे मिंत्रा के पार्सल्स ऑर्डर किए थे जो कि डिलीवर हो चुका है। कुछ मैंने ओपन कर दिए हैं विच आई विल नॉट कैप्चर, बट देर आर स्टिल सो मेनी अनपैक्ड बॉक्सेस जो मैं के बोलना चाहती हूँ। आई एम टायर्ड दो, मुझे अभी खोल के सब देखना है। तो चलो हम अनबॉक्स करते हैं मिंत्रा पार्सल्स। ये मेरा पहला पैकेट अनबॉक्स कर रही हूँ क्योंकि मैंने एक कपरेटी सा साड़ी मंगाया था, ऑर्गेन्जा साड़ी, जो कि काफ़ी हेवी प्राइस में था, समवेयर अराउंड 3000, जो कि आफ्टर डिस्काउंट मुझे 1500 समथिंग आया था। बट देख के मुझे लग नहीं रहा है इसका क्वालिटी इतना अच्छा है। लुक वाइज इट्स ओके, but I don't think it's that great. I'll open and see. I'm disappointed. Oh wow. Okay, yes, this is something I was looking for. ये मैंने एक ready to wear party wear मंगाया था, ready to wear साड़ी। तो इसके रिव्यूज भी बहुत अच्छे थे। ये ऑफर प्राइस में मुझे 1000 रुपीज़ का आया। I think it is quite nice as per the review. क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, फिनिशिंग भी अच्छा दिख रहा है। I'll try this. चलो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्सल। ये भी मैंने एक आई थिंक साड़ी ओके सा है, इट्स नॉट दैट ग्रेट। ओपन करके देखते हैं हाउ डज इट फील। ओके, ये नेट टिश्यू साड़ी लग रहा है, बट आई एम नॉट लाइकिंग दिस पार्ट। आई डोंट नो, मैंने ऑर्डर करते टाइम ये नोटिस नहीं किया शायद, बट आई पुट दिस ऑन एंड आई ट्राई डेफिनेटली। देखते हैं। ओके, दूसरा। ओके, ये प्यारा सा ब्लाउज जो मैंने देखा था, इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव गाइस। आई डोंट नो वेदर इट्स वर्थ और नॉट। ये कुछ मुझे 26 या 2800 का आया था। देयर वाज नो डिस्काउंट एट ऑल। इसका रिव्यू भी काफ़ी अच्छा था, तो मैंने इसको मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए ब्लाउज मंगाया था। एंड इट इज़ लुकिंग ओके, इट्स लुकिंग नाइस। इनफैक्ट इसको मैं साड़ी के साथ डाल के ट्राई करूँगी कैसा दिख रहा है। और ये सब मैंने कुछ आइटम्स मंगाए थे जो कि मैं शायद वीडियो पे ना दिखा पाऊँ। So thank you for watching. Bye.